चंद रोज कबल हल्की से दरमियानी बारिश के बाद एक बार फिर हैदराबाद और इससे मुल्हका अजला में दर्जे हरारत में इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि मानसून के मौसम में बारिश की कमी मुसलसल बढ़ती जा रही है। तेलंगाना डेवलपमेंट प्लानिंग सोसाइटी और महकमे मौसमियात के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान हैदराबाद और अतराफ के इलाकों में तकरीबन बारिश नहीं हुई, जिसके बाद शहर में मौसमी बारिश का खसारा मजीद बढ़ गया। एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक हफ्ता सुबह 8:30 बजे से इतवार सुबह 8:30 बजे तक हैदराबाद में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 33.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जो मामूल से कुछ ज्यादा है, जबकि अमीरपेट में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 32.6 डिग्री सेल्सियस रहा। रियासत के दीगर अजला में गर्मी की शिद्दत मजीद ज्यादा रही, जहां सूर्यापेट में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 38.3 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ। महकमा मौसमियात के मुताबिक याकुम जून से अब तक हैदराबाद में मजमूई तौर पर 152.3 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई, जबकि मामूल के मुताबिक इस अरसे में 255.8 मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी। इस तरह शहर में अब तक 40% बारिश की कमी दर्ज हुई है। इसी तरह मेरचल-मलकाजगिरी जिले में बारिश का खसारा 59% रिकॉर्ड हुआ, जहां सिर्फ 102.6 मिलीमीटर बारिश हुई, जबकि मामूल 251.5 मिलीमीटर है। रंगारेड्डी और संगारेड्डी अजला में भी मामूल से कम बारिश रिकॉर्ड हुई। ताहम महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है कि आइंदा 7 दिनों के दौरान तेलंगाना के मुख्तलिफ इलाकों में बाज़ मुकामात पर हल्की से दरमियानी बारिश या गरज चमक के साथ बारिश होने के इम्कान है, जिससे दर्जा हरारत में कुछ कमी आने की तौक़्क़ो है। मज़ीद खबरों के लिए हमारे चैनल मुंसिफ न्यूज़ 24/7 को देखते रहिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।